विकास के पथ पर अग्रसर रेलवे लिख रही है सफलता की कहानी। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल से ही विकास के पथ पर बेरोक-टोक दौड़ रही भारतीय रेल सफलता की कहानी लिख रही है। मोदी सरकार को दोबारा सत्ता में लौटे अभी 100 दिन ही हुए हैं, लेकिन भारतीय रेल कई ऐसे कीर्तिमान स्थापित कर चुकी है जो रेलवे को नई ऊंचाइयों तक ले जाने में अहम भूमिका निभाएंगे। मसलन नए प्रोजेक्ट्स और बुनियादी ढांचे पर हुआ अब तक का सबसे बड़ा निवेश। ये रिकॉर्ड निवेश एक और अर्थव्यवस्था को रफ्तार देगा और दूसरी ओर लाखों नौकरियों के अवसर पैदा करेगा। इतना ही नहीं, बीते 100 दिनों में रेलवे सुरक्षा को मिला कोरस यानी कमांडो फॉर रेलवे सिक्योरिटी का साथ, जो रेल यात्रा को बनाएगा और भी सुरक्षित। पर्यावरण संरक्षण की दिशा में काम करते हुए गांधी जयंती से रेलवे ने सिंगल यूज प्लास्टिक इस्तेमाल पर रोक लगाने का संकल्प लिया। अपने अथक प्रयासों से भारतीय रेल ने दुर्घटनाओं को पूरी तरह खत्म किया। अप्रैल से अगस्त 2019 के दौरान नहीं हुआ कोई हादसा। इसके अलावा रेलवे की पहुंच बढ़ाने के लिए नई रेल लाइनों पर चल रहा है काम। साथ ही किया गया ट्रेनों की स्पीड में इजाफा। यात्रियों को बेहतर सुविधाएं देने के लिए भी भारतीय रेल है प्रतिबद्ध। नए कोच और ट्रेनें, गुणवत्तापूर्ण भोजन, स्वच्छ पेयजल, डिजिटल होता रेलवे, हाई स्पीड फ्री वाईफाई से लैस 4100 से अधिक स्टेशन, काउंटर टिकटों की बुकिंग सहित कंफर्म आरएसी और आरक्षण चार्ट की अंतिम स्थिति की एसएमएस द्वारा सूचना, स्वच्छ भारत, स्वच्छ रेलवे ट्रेनों में बायो टॉयलेट की सुविधा। बदलती भारतीय रेल, देश की गति और प्रगति की सूचक।